ये चश्मा पहनने वाले लोग ना सिर्फ दिखने में शरीफ लागे हैं पर होते ना है। तोरा से अच्छा कोनो राक्षस से शादी हो गई रही, हम आराम से रहती। ना ना तो खून के रिश्ता में शादी नानू होला रे। समोसा बड़ा है, पैसा लगा है ना, तेज भी मर रखा था ना भाई, आराम का है ना। भाई खांसी ज्यादा हो रही है, मेडिकल से दवाई दवा ला, जल्दी चल। जाने ना तुझको ऐसे देंगे। मेडिकल आ गया। अरे यहाँ कहाँ मेडिकल है? दारू बदनाम करती। वो मेडिकल है। अरे दारू ना है, खांसी की दवाई साड़ा कर हफ्ते मारूंगा। चल भाई, एक दिन कोशिश की कि अपने आप को गले लगा लूं, हो नहीं पाया। एक दिन चाहा कि अपने ही कंधे पे सर रख के आंसू बहा लूं, रो नहीं पाया। गले लगाने के लिए किसी की बाहें चाहिए, आंसू बहाने के लिए किसी का कंधा जरूरी है। मैं समझ गया कि रिश्तों के बिना जिंदगी अधूरी है। अच्छे बेटे और भाई का किरदार निभाना ज्यादा जरूरी है। सपने बाद में हैं, पहले घर की मजबूरी है। सबके हिस्से में आने के लिए उसने अपने आप को कई हिस्सों में बांट लिया है। आसमान के सपने देखने वाले उस लड़के ने अपने हाथ से अपने पंखों को काट लिया। जवाबदारी में यकीन नहीं रखता हूँ। किसी को मेरे बारे में गलत सोचना है तो मैं उसको पूरा मौका देता हूँ कि वो सोचे, न कि मैं उसको जवाब दे के उसको मतलब मैं क्यों उसको उसकी मौलिक कल्पनाओं से मुक्त कर दूं। अगर उसकी कल्पनाएं हैं, उसको मजा आ रहा है सोचने में, और यदि मेरे बारे में 4 गलत बातें बोलने से उसकी खुशी बढ़ रही है, उसका हैप्पीनेस इंडेक्स बढ़ रहा है, तो मैं क्यों उसकी खुशी कम करूं। बिछड़ते वक्त सारी बुराइयां गिनाई उसने। सोच रहा हूं जब मिले थे तो कौन सा हुनर था मुझ में। हर किसी को इसके तराजू में तौलना ठीक नहीं साहब। क्या पता शहर में बैठे इस गुमसुम से परिंदे को अपने गांव अपने तो मतलब है सिर्फ तुमसे, हमारे दिल में बस तू ही तू है। तुमसे मोहब्बत, तुमसे शिकायत, तुमसे मोहब्बत, तुमसे शिकायत, और किसी से गिला नहीं है। जिंदगी कितनी खूबसूरत जिन्हें अभी ये पता। दुनिया में आना है तो अपनी पीठ जो है मजबूत रखनी पड़ेगी, क्योंकि शाबाशी भी इस पे देते हैं और छुरा भी इसी पे भोगते हैं। और जो इंसान इज्जत देना जानता हो ना, वो यकीनन मोहब्बत करना भी जानता हो। मोहब्बत सबको नसीब नहीं होती यार, इसीलिए ऊपर वाले ने कुछ लोगों की जिंदगी में कुछ दोस्तों को भेजा। वो दोस्त जो मोहब्बत भी हैं, साथी भी हैं, और हर वक्त आपका सहारा भी बनते हैं। बहुत गर्मी थी दोस्तों अपने भी खून में, मगर घर की जिम्मेदारियों ने झुकना सिखा दिया। बस एक तू है जिसे दोस्त बोलता हूँ मैं, बस एक तू है जिसे दोस्त बोलता हूँ मैं।
वगरना साथ में ऐसे 50 बैठते हैं। तेरी गली में आता सनम, नगमा वफा का गाता सनम। ऊपर वाला इज्जत दे और सेहत दे, शौहरत कमा लेंगे उसके बाद। क्या हो गया? तुम्हें पता है ना, कल मेरा मोबाइल गुम हो गया था। हाँ हाँ हाँ। मैं मोबाइल का टॉर्च ऑन करके पूरे घर पे मोबाइल ढूंढ रहा हूँ। तुम भी ना। अच्छा फिर फोन मिला कि नहीं मिला? कैसे मुझे तुम मिल गई। मिला? हाँ। अच्छा। टॉर्च। हमें तो मतलब है सिर्फ तुमसे, हमारे दिल में बस तू ही तू है। तुमसे मोहब्बत, तुमसे शिकायत, तुमसे मोहब्बत, तुमसे शिकायत, और किसी से गिला नहीं है। जिंदगी कितनी खूबसूरत, उन्हें अभी ये पता नहीं। दोस्तों ने हंसा दिया आकर, वाह। दोस्तों ने हंसा दिया आकर, अच्छे खासे उदास बैठे। अरे वाह। दोस्तों ने। हुदा फाजली का एक शेर है कि नई नई आंखें हो तो हर मंजर अच्छा लगता है। कुछ दिन शहर में घूमे लेकिन अब घर अच्छा लगता है। हमने भी सोकर देखा है नए पुराने शहरों में, जैसा भी है। जी प्लीज कहिए सर। गोरे जिस्मों पे छिड़की रंगोली अच्छी लगती है, मुझे तो हर त्योहारों में बस होली अच्छी लगती है। पानी भी एक जगह अगर रह जाए तो सड़ जाता है, मुझे तो हसीनों की चलती फिरती टोली अच्छी लगती है। जिंदगी से ज्यादा मोहब्बत नहीं करनी चाहिए। आखिर में सबसे हंसी धोखा जिंदगी ही देती है। नसीब में यकीन करते हैं, लकीरा ना बड़ी ढीठ है, मुट्ठी में तो बंद हो जाती है, पर कब